अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू मॉन्टेसरी इंग्लिश फोनिक्स लेसन नंबर 64। अच्छा जी, आज हम पढ़ेंगे इस तरह के वर्ड्स जिसमें ये डी, जी और ई इकट्ठे आते हों। ये क्या साउंड बनाएंगे आज हम देखेंगे और इसका ब्लेंड हम सीखेंगे। चलते हैं, शुरू करते हैं जी। अच्छा जी स्टूडेंट्स, आपको पता है ये क्या साउंड है? हमने आपको पहले से जॉ, बिल्कुल जनाब, ये साउंड है जॉ। तो हम इससे बहुत सारे वर्ड बनाते हैं, जैसे जॉ, ग, जग। ठीक है, ये हमने पहले साउंड सीखी हुई है, इसके साथ हमने काफी ब्लेंड्स किए हुए हैं आपने प्री नर्सरी और नर्सरी में। ठीक है, आगे चलते हैं। अच्छा जी, ये जो डी, जी, ई है, ये जब भी इकट्ठे होते हैं तो ये भी जॉ की आवाज निकालते हैं। ठीक है, ये कौन सी आवाज निकालते हैं? ये भी जॉ है और ये भी जॉ है। तो आज हम इस आवाज के साथ ब्लेंड सीखेंगे कि जैसे ये है, ये साउंड क्या है? ए, और ये क्या हुई? जो। क्या बना? एज। बिल्कुल जनाब, इस तरह के आज हम ब्लेंड सीखेंगे। चलते हैं, शुरू करते हैं। जी, ए, और ये क्या साउंड है? डी, जी और ये जो, एज। वेरी गुड, गुड शॉट। अच्छा, इसका रीडिंग सीक्वेंस देखते हैं। ये देखें, ये है ए और ये है जो। तो ये देखें, जो से रिप्रेजेंट हो रहा है, इसको बोलते हैं एज। ठीक है जनाब, एज होता है जैसे ये होता है किसी भी पहाड़ के कोने के ऊपर आने। ही वाज स्टैंडिंग ऑन द एज ऑफ द रॉक, यानी बिल्कुल यहां से ये गिर सकता है। एज कहते हैं ये बिल्कुल कोना जहां से इंसान नीचे गिर जाता है। इसी तरह एक पहाड़ की चोटी को जो है द एज ऑफ द रॉक। ठीक है जनाब जी, अगला वर्ड आ गया, इसको पढ़ते हैं जो। और ये क्या साउंड थी? जो। क्या बना? जज। यस, गुड जॉब, वेल डन। जी, जो, ज। ठीक है, जज। ये देखें, डी, जी, ई किसकी साउंड करती है? जो की। ठीक है जनाब, जज कौन होता है? जज वो होता है जो अदालत में बैठता है और आपका मुकदमात का फैसला करता है। जी, आगे चलते हैं जनाब जी, इसको पढ़ते हैं ई, फ्री। और ये क्या साउंड है? जो, फ्रिज। यस, गुड जॉब, वेल डन। अच्छा, इसका कोड देखते हैं। ये देखो, फ्री, और ये क्या साउंड है? जो। ये देखो, फ्री, जो, फ्रिज। यस जी, फ्रिज क्या होता है? आपके घर के, सबके घर में होता है फ्रिज, जिसमें आप रखते हैं चीजें ठंडी होने के लिए। तो ये है फ्रिज जी। आगे चलते हैं जनाब, ई, ब्री। और ये क्या आवाज का? जो, ब्रिज। यस, गुड जॉब, वेल डन। ब्रिज, ब्रिज, ब्रिज। ब्रिज क्या होता है जनाब? ब्रिज होता है पुल। देखें, ब्रिज के ऊपर ये डोंकी खड़े हुए हैं, इसको बोलते हैं ब्रिज। ठीक है जनाब, आगे चलते हैं जनाब जी। क्या साउंड है? डी, जी, ई भी निकालते हैं जो की साउंड। ठीक है, ब, ए, जो, बैज। यस, गुड जॉब, वेल डन। ये देखें, बैज होता है जो आपका स्कूल का बैज होता है, आपके कोट के ऊपर होता है या आपकी शर्ट के ऊपर होता है, उसको बोलते हैं बैज जी। अगला वर्ड पढ़ते हैं। ये क्या है? ड, ओ। ये क्या साउंड है? जो, डॉज। यस, गुड जॉब, वेल डन जी। डॉज क्या होता है? डॉज होता है डॉज द बॉल, एक गेम भी होती है। डॉज होता है किसी को फुर्ती से चकमा दे देना। ठीक है, तो आपने बहुत अच्छी डॉजिंग की गेम के अंदर। ठीक है, तो एक वैसे गेम भी है जिसका नाम डॉज द बॉल होता है, जिसमें आपको डॉज करना होता है जी। अगला वर्ड पढ़ते हैं, ओ। ये क्या साउंड है? जो। यस, लॉज। गुड जॉब, वेल डन जी। लॉज क्या होता है जनाब? लॉज एक छोटा सा हट या घर जो आपका किसी पहाड़ के ऊपर होता है, तो आप उसको बोलते हैं लॉज। जैसे ये एक छोटी सी लॉज है। ठीक है जनाब, आगे चलते हैं जी। स, ल, ए, स्लेज। यस, गुड जॉब, वेल डन, स्लेज। ठीक है, स्लेज क्या चीज होती है जनाब? अच्छा, स्लेज होता है ऐसी एक कार्ट होती है जो वैसे डॉग्स जो हैं खींचते हैं, उसको हम स्लेज कहते हैं। लेकिन अब हमारे पास ऐसी स्लेज आ गई हैं जो इंजन से चलती हैं। ठीक है, ऐसा एक बर्फ के अंदर जो छोटी सी कार्ट होती है जो डॉग्स पकड़ के खींचते हैं, उसको हम बोलते हैं स्लेज। ठीक है जनाब, अगला वर्ड पढ़ते हैं जी। फ, ओ, र, ई,
पॉरी जो पॉरेज, यस गॉड जॉब, वेल डन। जी पॉरेज क्या होता है? पॉरेज होता है दलिया, जो आप सुबह सुबह खाते हैं और आप हो जाते हैं सेहतमंद, इसको दलिया, ठीक है, दलिया जो आप खाते हैं। जी अगला वर्ड पढ़ते हैं फ आ, ये साउंड आज हमने सीखी, क्या साउंड है? जो, डी जी ई, क्या साउंड है? जो, फ आ जो, फज, यस गॉड जो, वेल डन। फज होता है नरम और नाजुक, जैसे होता है ना फज केक है, आप जाते हैं ना कभी मार्केट के अंदर, आप कहते हैं यार ये चिकन मुझे फज केक दे दे, ठीक है, तो फज होता है बहुत नरम नाजुक मीठा सा, ठीक है, तो फज केक होता है बहुत नाजुक, ये पेस्ट्रियां लगी हुई तो हम इनको बड़ी नाजुक होती है, इनको बोलती है फज, ठीक है, तो फज का मतलब ये होता है। जी आगे चलते हैं जनाब, ये साउंड क्या आज हमने सीखी? डी जी ई क्या साउंड बनाती? जो, फल ए, ये देखिए फल ए जो, प्लेज, यस गॉड जो, वेल डन। प्लेज होता है वादा करना, ठीक है, जैसे ये प्लेज कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ वादा करते हैं कि हम आपस में मिल के इकट्ठे काम करेंगे, इसको बोलते हैं प्लेज। तो दिस वाज द एंड ऑफ टुडेज जनाब, आज हमने सीखी नई साउंड, क्या साउंड थी आज हमने सीखी? डी जी ई, क्या साउंड बताया? जो, और इसके साथ में बहुत सारे ब्लेंड सीखे, उम्मीद है ये आपको समझ आएगी, ठीक है, तो अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज।